अच्छा चलो मैं रखती हूँ, मुझे बहुत नींद आ रही है आज। क्या हुआ? तुम्हें आज बहुत नींद आ रही है? क्या बताऊँ, तुम्हारे जीजू की इतनी बुरी आदत है ना रात में खर्राटे लेने की, मैं तो ठीक से सो ही नहीं पाती हूँ। अरे यार, मुझे क्यों बदनाम कर रही हो अपने दोस्त के सामने? मैं खर्राटे नहीं लेता हूँ। इनकी बातों में ना आना, ये लेते हैं खर्राटे। मुझे पता है ये खराटे लेते हैं। है ना? लेकिन तुम्हें कैसे पता? हेलो हेलो, इसे कैसे पता तुम खर्राटे लेते हो? वो एक बार जब ये घर आई थी अपने, हाँ, तब इसके सामने गलती से मेरा एक खर्राटा निकल गया था। क्या कहना क्या चाहते हो? गलती से खर्राटा? रुको तो, कहाँ जा रहे हो?